तो यार हमें जरूरत पड़ी एक नए ट्रैक्टर की, तो हम आ चुके हैं हमारे ट्रैक्टर के शोरूम पे, जहाँ पे काफी सारे ट्रैक्टर खड़े हैं, आप देखो। तो हम एक काम करें, नया ट्रैक्टर लेके चलते हैं शोरूम से ही। तो यहाँ का गेट हमें ओपन करना होगा, तो गेट ओपन कर दिए। अब लेके चलते हैं नए ट्रैक्टर को, जो नए ट्रैक्टर लेके जा रहे हैं 4x4। तो बाहर निकालते हैं नए ट्रैक्टर को और लेके चलते हैं अपनी काम वाली जगह पर। और इस शोरूम की वीडियो आप हमारे चैनल पे चेक कर सकते हैं, इसको हमने कैसे बनाया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।